और इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है। मध्य प्रदेश में जहरीले कॉफ सिरप से एक और मौत। नागपुर में भर्ती बच्चे की इलाज के दौरान मौत हो गई है। कॉफ सिरप से मध्य प्रदेश में अब तक 22 बच्चों की जान गई है। यह मामला देखिए कितना बड़ा होता हुआ नजर आ रहा है। अब तक 22 मासूमों की दर्दनाक मौत हो चुकी है। छिंदवाड़ा में 19 बच्चों की मौत हुई, बैतूल में 2 और पांढुर्णा में 1 बच्चे की मौत हुई है जहरीले कॉफ सिरप की वजह से।